दर्शक भाइयों राम राम। आज हम खांसी के बारे में आजमाया हुआ नुस्खा बताएंगे। नुस्खा: खांसी को तुरंत और स्थायी रूप से लाभ करने के लिए अनार के छिलके का एक टुकड़ा मुंह में रख चूसने से खांसी तुरंत बंद हो जाती है। अनार के छिलकों को सुखाकर रखना चाहिए और यही टुकड़ा चूसना चाहिए। भाइयों, अगर हमारी वीडियो पसंद आए तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना।